most of the cases are not reported because of the pressure, because of the pressure of the society ki naam kharab ho jayega ya zindagi barbaad ho jayegi ya whatever. So now people talking about it, people are reporting and fighting. That's a good step. Hey guys, welcome to Bollywood Bubble. My name is Rohan and मेरे साथ में ये talent का भंडार है. इनका नाम है अंजलि पाटिल. इनकी बहुत ही प्यारी सी picture आ रही है जिसका नाम incidentally is also मेरे प्यारे prime minister. So अंजलि सबसे पहले welcome. Thank you so much for talking to us. तो अभी बात करते हैं मेरे प्यारे prime minister की. ये बताइए कि मेरे प्यारे prime minister में आप क्या कर रही हैं? मेरे प्यारे prime minister में मैं वापस एक not so glamorous role कर रही हूँ. Okay. और ये not so glamorous role की बात ये है कि because they are very real. They're uh-huh. about real people. Okay. The story is about a real woman, Sargam, who's a single mother. और उसका एक 8 साल का शरारती बेटा है कन्हैया. और ये कहानी है उन दोनों की. और इस कहानी में सरगम के साथ कुछ हादसा होता है. और उसके बाद कन्हैया अपनी माँ को वापस उसी तरह से खुश देखने के लिए एक जर्नी पर निकलता है. So that's all the story of मेरे प्यारे प्राइम मिनिस्टर. तो मुझे एक बात बताओ, when the script came to you, this is the first time कि राकेश मेहरा साहब के यहाँ से आपको फोन आया कि जी हम आपको एक स्क्रिप्ट सुनाना चाहते थे, the role that we are considering you for. जब ऐसा हुआ, I'm guessing somewhere around that. तो जब आपने स्क्रिप्ट सुनी, कुछ क्या रिएक्शन था आपका पहले बार? जब मिर्जिया खत्म हुई, तो आखिरी दिन था और सर ने ऐसे ही कहा कि that we have a lot of things to do together. We will work more. मैंने सोचा कि यार हाँ director तो दिल रखने के लिए कहते हैं ऐसी बातें. So मैं okay sir ठीक है. And then he just like very quickly narrated me this brief story of मेरे प्यारे prime minister. I was like yeah okay cool. And then a year later he gave me the script of मेरे प्यारे prime minister. And yeah, that's how it was. मुझे बात बताइए अंजलि, एक बहुत साल पहले अनफॉर्चुनेट केस हुआ था, which was you know Nirbhaya's case that happened on the 16th of December. आपको लगता है उसके बाद में there has been a change in the way we look at rape victims in our society? Is there as a woman I'll ask you, as an actress I'll ask you, what has been your observation, what is your take? People talking about it, people becoming aware about it is a first step towards this. Change or towards something we need to do all together as a society. But I think people are becoming more, there are more women coming out and talking about it as a society. People think that, okay, if this has happened, we need to report it and we need to fight. So it's not just about क्या कहते हैं कि इट्स नॉट मोस्ट ऑफ द रिपोर्ट्स आर नॉट मोस्ट ऑफ द केसेस आर नॉट रिपोर्टेड बिकॉज़ ऑफ द माय नेक्स्ट क्वेश्चन टू यू या बिकॉज़ ऑफ द प्रेशर ऑफ द सोसाइटी कि यू नो नाम खराब हो जाएगा या जिंदगी बर्बाद हो जाएगी या व्हाटएवर. मतलब जो भी सालों से मुहावरे हम सुनते आ रहे हैं वो सब So now people are talking about it, people are reporting and fighting for the unjust. That's a good step. मुझे बात बताइए, talking of kids, और आपने बोला आजकल के बच्चे gadgets के साथ में like ऐसा condom on the butt, बच्चों के साथ में काम करने का आपका experience कैसा रहा? क्योंकि एक तो बहुत सारे बच्चे हैं आपकी film में, दूसरा क्या इनकी छुट्टी-उट्टी कुछ करवाई थी, स्कूल बुल मिस करवाया था, इनके वेकेशन में इनसे काम करवाया गया? हाँ, वेकेशंस चल रही थी, उन सब की वेकेशंस चल रही थी और सेट पे भी बहुत मस्ती करते थे हम सब लोग. ओके. इट वाज वेरी, आई वुड नॉट से डिफिकल्ट और चैलेंजिंग, ये सब शब्द मतलब कुछ भी नहीं है द वे वी ऑल वर देयर, बट वी मोस्ट ऑफ द टाइम वी या वी वर फाइटिंग, वी वर जस्ट लाइक fighting because of the phones. मैं तो कन्हैया के साथ बहुत झगड़े होते थे मेरे कि because he used to play on his like, so we used to take like turn by turn. अच्छा अब तुम्हारी बारी अब मेरी बारी. अच्छा. And then he taught me how to play that one of the game. Okay. Then I was little, I was getting good at it. तो वो jealous हो गया, फिर वो देता नहीं था. So
सो मैं फिर झगड़े कर दी थी. इंटरेस्टिंग. तो बहुत झगड़े किए हैं हमने, बहुत सीखा भी है बच्चों से, क्योंकि दे आर वेरी स्मार्ट, दे आर सो स्मार्ट, एंड आई वुड जस्ट लुक एट देम एंड आई वुड बी लाइक मैं क्या कर रही थी यार जब मैं उनके उम्र की थी. आपके पास फोन नहीं था ना तब. कुछ उतनी अकल भी नहीं थी ऐसे लगता है. आप लोग की फिल्म हमने सुना, वाज द ओनली एशियन फिल्म टू गो टू रोम फिल्म फेस्टिवल, वहां पे क्या लोगों के ओपिनियंस थे, कितनी तारीफें मिली आप लोगों को? आई हर्ड देयर वाज अ 10-15 मिनट्स स्टैंडिंग ओवेशन व्हिच वाज गिवन टू द फिल्म. पीपल वर क्लैपिंग फॉर 10-15 मिनट्स. इट वाज द ओनली एशियन फिल्म व्हिच वाज सिलेक्टेड इन द फेस्टिवल. एंड आई थिंक या What else I can say? तो वैसे मेरे प्यारे प्राइम मिनिस्टर के बारे में what next? Where do we see you then? You'll see me on you'll see me on the the internet thing. Oh, on some OTT platform? Yes. So I'm doing a web series which will be my debut. Okay. तो हमारी फिल्म आ रही है 15 मार्च को, मेरे प्यारे प्राइम मिनिस्टर. इट्स अ ब्यूटिफुली मेड फिल्म विद लॉट ऑफ लव, विद लॉट ऑफ पैशन. आई होप यू विल गो वॉच द फिल्म and love it. At its written age, please go watch it. Thank you. Thank you so much. Thank you so much.